ये जो फैन है मेरे घर वालों का है और चलते चलते इसे तो कॉइल है जल चुका था, इसलिए मैं इसको रीवाइंडिंग के लिए दुकान में देके आया हूँ। अभी चलो थोड़ा सा यहाँ पे साफ सुथरा कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा यहाँ पे गंदगी है। ऐसे तो मैं फैन रिपेयर नहीं करता हूँ, लेकिन इस घर वालों ने कहा है नहीं करेंगे तो आप लोगों को पता होगा क्या होगा। तो कॉइल रिपेयर होकर आ चुका है और कॉपर का जो प्राइस है दिन के दिन बढ़ते ही जा रहा है। जब मैं इसको देखे आया था तब मेरे को बोल रहा था 280 रुपये, फिर मैं एक दिन के बाद जब इसको लेने गया तब मेरे को बोल रहा है 300 रुपये। मतलब मेरे तो कट चुका है। 6 से 7 बार मैं इसको खोल रहा हूँ और फिट कर रहा हूँ, लेकिन फिट नहीं हो रहा है। फाइनली जाके फिट हुआ है। अभी चलो चारों स्क्रू को यहाँ पे फिट कर लेते हैं। तो अभी चलो इसको चला कर दिखाता हूँ। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया तरह से चल रहा है। तो अभी चलो बाकी चीज को भी फिट कर लेते हैं। आप लोग वीडियो तो देखते हो, लाइक भी करते हो, लेकिन आप लोग कमेंट नहीं करते। यहाँ तक आ चुके तो प्लीज एक कमेंट करके जाना।